हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? जहाँ तक हम जानते हैं आप लोग सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। हाय दोस्तों, ये देखिए बजाज मैक्सिमा की सर्विस कर रहा हूँ, जिसका मोबिल इंजन ऑयल निकाला जा रहा है। ये देखिए, हम आपको दिखाते हैं मोबिल कहाँ से निकाला जाता है। ये जाली वाला बोल्ट खोले, इससे पूरा कचरा सही सब बाहर आ जाता है। दोस्तों, सर्विस में हमेशा ध्यान दें, बजाज मैक्सिमा में जाली का बोल्ट खोलें और खोलने के बाद हो सके तो जाली का बोल्ट ही खोले, सारा मोबिल टेढ़ करके निकाल दे। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। हम इसी तरह वीडियो नए आपको बना के